अभी इस एंटोर का मैग्नेट साउंड आ रहा है, चेक चेक करके। अभी इसको खोल के पूरा नाइट टाइट कर देगा उसका। इसका नाइट लूज हो गया, इसका आवाज़ सुनाएगा आप लोग को। Oh, sakay mo zakad ah? Ang sokor jang ate kasandar abo. Om yama kita. Instagram ni kesah katina na. इस एंटोर स्कूटी का मैग्नेट में साउंड आ रहा है, इसलिए हम लोग इसको इंजन से अलग किया। अभी तुम लोग को वो साउंड ऑफ करके दिखाएगा, इस मैग्नेट को टाइट करके। आप लोग का जो भी इस मैग्नेट का साउंड आ रहा है, आप लोग भी ऐसा काम करेगा तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वो नॉइज़ साउंड यहाँ से निकलता है, इस मैग्नेट ना लूज होने की वजह से। हमने सारा एंटोर का स्कूटी का बॉडी से अलग कर दिया टाइट करने के लिए। अभी उसको खोलने के दिखाएगा तुम लोग को। सेंसर निकल दिया, उसके बाद इसको खोलेंगे। प्रॉब्लम यहाँ से साउंड निकल रहा है, नॉइज़। चेक करके उसको निकालने के बाद मैग्नेट खोल के नाट टाइट दे देगा। aman पर yang ngoci kon खोल। सब खोल दिया, अभी मैग्नेट खोलने बाकी है। और उसके बाद इस 8 नंबर नाट को खोलेंगे, ये वाली। अभी थोड़ा मोबिल बाहर निकलेगा, इस चेसिस को अलग करेगा, इसलिए। Wah, marang ka ha. दो मिट्टी वगैरह जम गया यहाँ पे। Macam berapa mana kita kajiroh na. लूज था। हाँ। ओ बंटा, ये नाट लूज होने की वजह से इसका साउंड आ रहा है। अभी तुम लोग देख पा रहे हैं ना, यहाँ पे थोड़ा गैप है यहाँ पे, इसलिए साउंड आ रहा है। अब इस लॉक को खोल के टाइट दे देगा हम उसको। तुम लोग को भी स्कूटी ऐसा प्रॉब्लम है तो आप लोग ठीक कर सकते हैं इसको खोल के। लगाओ, बड़े इंजीनियर। Yang gurih bang.
हम लोगों ने इस नाट को टाट दे दिया है अभी, इसलिए अभी उसको अभी लगा सकता है। काम ख़त्म हो गया। इस नाट लूज होने की वजह से वो सावन निकलता है। ये नाट घना Nhưng mà cái đây Balik ya. Anda, tapi udah apa sepertinya lagi. Apa itu? Ya, apa itu baik ini aku mau harus sampai. 굉장히 뻗었던 거. 저희 집에 부산 동수 와보시 바타리 나도 왜라 에미 그만 가고 camera 그 상태 파이프 동수 자가 말이야 동수 इंजन को फिटिंग कर दिया, मैग्नेट नाट को टाइट कर दिया। अभी स्टार्ट करके दिखाएगा उसका थोड़ा साउंड कैसा लग रहा है, पहला जैसा या अभी भी साउंड आ रहा है। अभी तो 100% श्योर ठीक हो जाएगा। अभी स्टार्ट करके दिखेगा। अभी देखो पूरा ठीक हो गया, आवाज़ पूरा खत्म हो गया, पहला जैसा हो गया। अभी वो आवाज़ खत्म हो गया। हम लोगों ने उसको खोल के ठीक कर दिया। पहला तो खराब है, प्रॉब्लम को तो ठीक कर सकते हैं वहाँ पे सुन के। अभी पूरा ठीक हो गया पूरा सावन। इसका प्रॉब्लम यहाँ का नाट में है। मैग्नेट नाट खुल के साइड इंजन का पर साइड चैम्बर खुल के उसको टाइट देना पड़ेगा। आप लोगों का भी ऐसा प्रॉब्लम हो तो हमको कमेंट करना। अभी सुन पा रहे हैं ना, अभी अच्छे तरह से सावन आ रहा है। अभी स्मूथ सावन निकल रहा है। कंप्लीट हो गया हमारा जो आज का जो वीडियो है। उस स्कूटी का प्रॉब्लम को हमने ठीक कर दिया। यहाँ से आवाज़ निकल रहा है, पहले तो चेक करके उसका नाट लूज हो गया, मैग्नेट का नाट, इसलिए इंजन को पूरा अलग करके बॉडी से उसका साइड चैम्बर निकल के ठीक कर दिया इसको। आप लोगों का भी ऐसा प्रॉब्लम हो तो हमको कमेंट करना, हम लोग ज़रूर तुम लोगों को हेल्प करेगा। वीडियो को लाइक करना और कमेंट और शेयर करना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ऐसा वीडियो मेरे चैनल पे लाता ही रहेगा मैं। ऐसे बाइक स्कूटी का चैनल का रिलेटिव वीडियो मिलेगा मेरे चैनल पे।
E. G. Tâm ra mà